एक गांव में एक किसान रहता था जो पूरा दिन सिर्फ आइसक्रीम खाता रहता था। जब उसकी आइसक्रीम खत्म हो जाती तो वह गुस्से में अपने तोते पर चिल्लाता और उसे नई आइसक्रीम लाने के लिए कहता। तोता बहुत समझदार था। वह तुरंत उड़ता और एक पूरा ट्रक भरकर आइसक्रीम ले आता। किसान फिर से मजे से आइसक्रीम खाने लग जाता। लेकिन इतनी ज्यादा आइसक्रीम खाने के बाद किसान के पेट में तेज दर्द होने लगा। गुस्से में आकर उसने बेचारे तोते को मारा। फिर तोता दुख से रोने लगा क्योंकि किसी ने उसे लाइक नहीं किया।